लेट स्टार्ट फॉर द स्टोरी द डॉग एंड इट्स रिफ्लेक्शन डॉग और उसका प्रतिबिंब वंस अपॉन अ टाइम इन अ स्मॉल टाउन देर लिव्ड अ डॉग कॉल्ड जूनो एक बार की बात है एक छोटे शहर में जूनो नाम का कुत्ता रहता था वन डे ही फाउंड अ बिग रोटी एक दिन उसे एक बड़ी रोटी मिली ही जम्प विग हिस्टेल वो खुशी से उछेलने लगा और अपनी पो छिला रहा था ही वॉन्टेड टू ईट द रोटी अ लोन वो उस रोटी को अकेले ही खाना चाहता था विदाउट शेयरिंग विथ एनी बडी उसे वो रोटी को किसी के साथ नहीं बांटना था सो ही डिसाइडेड टू गो टू अ लोनली प्लेस इसीलिए उसने डिसाइड किया कि वो ऐसी जगह पे जाए जहाँ कोई ना हो ऑन हीज वे ही केम टू अ स्मॉल स्ट्रीम उसके रास्ते पे वो एक छोटी स्ट्रीम मीन्स धारा और रिवर नदी जो रहती है वो आई ओके देअर वॉज अ ब्रिज ओवर द स्ट्रीम उस नदी के ऊपर से एक ब्रिज था एज ही वॉज वॉकिंग एकरोस द ब्रिज और वो उस ब्रिज को पार करके चल रहा था ही सॉ हीज ओन इमेज इन द स्ट्रीम उसने अपनी खुद की इमेज मींस प्रतिबिंब उस पानी में देखा बट जूनो थॉट इट वॉज अनादर डॉग जस्ट लाइक हिम लेकिन जूनों ने सोचा कि ये कोई दूसरा कुत्ता है उसके जैसा ही विच ऑल्सो हैड अ रोटी इन हीज माउथ और उसके पास भी मेरे जैसी ही बड़ी रोटी है ही thought दैट द रोटी इन द अदर डॉग्स माउथ was बिगर देन द वन ही हैड उसको उसको लगा कि जो दूसरा डॉग है उसके पास भी जो रोटी है वो रोटी बड़ी है जो कि उसके पास थी ही was greedy। एंड वॉन्टेड द अदर रोटी एज वेल वो लालची बन गया और उसे वो जो रोटी थी वो भी चाहिए थी सो ही पार्क एट द अदर डॉ पार्क मीन्स भोंकना और वो उस दूसरे डॉग पे भोंकने लगा एज सुन एज जूनो ओपन हीज माउथ द रोटी फेल आउट ऑफ हीज़ माउथ एंड इन टू द स्ट्रीम जैसे ही जुनो उस पर भोंकने लगा और भोंकने के लिए अपना मुँह खोला वैसे ही वो रोटी उस नदी में जा गिरी चुनो लॉस्ड हीज रोटी जुनों ने अपनी रोटी खो दी चुनो लॉस्ड तो रोटी ही हैड बिकॉज ऑफ हिज ग्रीड जुनों ने अपने लालच के कारण रोटी को खो दिया ही वॉक अवे सैडली विथ नो फूड फॉर द डे वो वहाँ से सैड होके चला गया उसे उस दिन खाने के लिए कुछ भी नहीं मिला